दोस्तों ये एक बिल्ली की कहानी है जो कि अपने ऑफिस में सबसे होनहार और सबसे होशियार है। टीना, क्या तुम्हें प्रेम निकाल के ले आओगी? टीना, जाओ सबके लिए कॉफी लेके आ जाओ। दोस्तों आप जो ये बिल्ला देख रहे हो टीना को हमेशा परेशान करता रहता है। जैसा कि आप देख सकते हो उस पर धक्का मार के गिरा दिया। तुम्हें देख के चलना चाहिए टीना। शुक्रिया। गलती उसकी थी तो तुमने उससे कुछ कहा क्यों नहीं? वो मेरा सीनियर है, मैं उससे कुछ नहीं बोल सकती। खैर चलो मैं चलती हूँ। कल बॉस आने वाले हैं और मैं तो तैयार हूँ उन्हें अपनी बोतल में उतारने के लिए। मैं उन्हें दिखाऊंगा कि मैं कितने काम का हूँ। बेटा वीडियो को पूरा देखने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तुम्हारे घर पे बहुत ही जल्द खुशखबरी आने वाली है। और कितना टाइम है बॉस को आने के लिए यार? पता नहीं बॉस कब आएंगे। बॉस आते ही सीईओ का भी पता चल जाएगा। पता नहीं कौन बनने वाला है। सीईओ तो मैं ही बनूंगा, देख लेना। आने में देर तो नहीं हुई मुझे। ये क्या? टीना तुम बहुत अच्छी हो, तुम ही हमारी अगली कंपनी की सीईओ बनेगी।